नमस्कार, आयुष कंस्ट्रक्शन में आपका स्वागत है। ये मेरा साइट है पंचगंगा घाट पे जो बनारस में है। पक्के माल के काम भी हमारी फर्म करती है। हम लोग पुराने बिल्डिंग को रेनोवेशन का काम कर रहे हैं और उसमें नए कंस्ट्रक्शन का भी कुछ काम होना है। जहाँ पे अभी एक्सकावेशन का काम चल रहा है, गड्ढा हुआ साइड है, ये एक्सकावेशन पुटिंग का काम हो रहा है। हम लोग लेआउट एक बार कर चुके हैं, एक्सकावेशन हो चुका है। इसके बाद अब पीसीसी का काम होना है, अभी ड्रेसिंग का काम होगा। इसके बाद फिर गंगा सन फिलिंग होगा। उसके बाद इस पर पीसीसी होगी 4 इंची मोटी। उसके बाद फिर लेआउट होगा और उसके बाद फिर से फुटिंग का जाल तैयार किया जाएगा और फाउंडेशन कास्टिंग की जाएगी। धन्यवाद।